Heartiest greetings to one and all. In this video, we will be discussing a very beautiful poem written by Catherine Mansfield. The title of the poem is A Fine Day, and this poem has been prescribed for the syllabus of MA First SAM for the paper New Literatures in English. कैथरीन मैन्सफील्ड का जो ब्रीफ बायोग्राफी है वो ऑलरेडी चैनल पे डाला हुआ है. वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहाँ से देख सकते हैं. फिर भी दो चार जो इसके मेन पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बता रही हूँ. कैथरीन मैन्सफील्ड वॉज अ न्यूजीलैंड राइटर एजुकेटेड इन वेलिंगटन, और ये इंग्लैंड चली गई थी एट द एज ऑफ 19, एंड शी वॉज अ मॉडर्निस्ट राइटर particularly famous for her short stories. Her writing style is notable for psychological depth, poetic prose, and detailed observations of human experience. She was associated with the Bloomsbury Group, and her key works include Bliss and Other Stories, The Garden Party, and her stories often explore the themes of family, sexuality, war effects, and the beauty of everyday life. She suffered from tuberculosis and she died young at the age of 34 in France. ये इनका ब्रीफ एक बायोग्राफी था. Now let us discuss A Fine Day written by Catherine Mansfield. A Fine Day is a short lyrical poem celebrating the return of sunshine and the joy it brings after a spell of rainy gloomy weather. जब बहुत दिन बहुत बरसात चलती है, कंटिन्यूस रेन चलती है, उसके बाद जब एकदम से सनशाइन होता है, सूरज निकलता है, तो उसके बारे में ये पूरी पोएम है अ फाइन डे. पोएम की जो मेन थीम्स हैं वो क्या क्या रहेंगी. द फर्स्ट इज सेलिब्रेशन ऑफ नेचर्स ब्यूटी. The poem joyfully describes the renewal and vibrancy in nature after a period of rain and dullness. बहुत सुंदर पोएम है, नेचर की ब्यूटी को सेलिब्रेट करती है, दिखाती है कि आफ्टर सो मच ऑफ रेन, जब एकदम से सूरज निकलता है तो एक फ्रेश स्टार्ट होती है. देयर आर फ्लावर्स, बर्ड्स एवरीवेयर, सनशाइन, ऑल सिम्बलाइजिंग नेचर्स इंस्पायरिंग ब्यूटी एंड लाइफ. Next theme is joy and renewal. The poem captures the childlike happiness. एक पॉजिटिव सा क्वालिटी है पोएम में, एक होप है that comes with a bright sunny day after the gloomy weather, after the rain. It shows how light and warmth can uplift spirits and bring happiness. Next important theme is gratitude. The poem ends with a message of thankfulness for the sun. लास्ट में बहुत सुंदर लाइंस हैं जिसमें सन के लिए बहुत थैंकफुल है पोइटस, जिसमें सन की वजह से ही हमारी सारी लाइफ चल रही है. थैंक यू सन फॉर एवरीथिंग. बहुत सुंदर सुंदर लाइंस हैं. सो द पोएम एंड्स विद द मैसेज ऑफ ग्रैटिट्यूड, इनकरेजिंग एप्रिसिएशन फॉर सिंपल प्लेजर्स एंड द गिफ्ट्स ऑफ लाइफ. नेक्स्ट, ट्रांजिएंस एंड मोमेंट एप्रिसिएशन. ट्रांजिएंस होता है बदलाव. द पोएम रिकॉग्नाइजेज दैट फाइन डेज एंड ब्यूटी आर ट्रांजिएंट, जो मोमेंट्री हैं, चेंज होती हैं. इनकरेजिंग रीडर्स टू इन्जॉय एंड अप्रिशिएट द मोमेंट वाइल इट लास्ट, कि हमें प्रेजेंट में जीना चाहिए, जो आज का है, जो आज की ब्यूटीफुल मोमेंट्स हैं उनको सेलिब्रेट करना चाहिए. Simplicity and innocence. The poem embraces a child's innocent perspective, delighting in small everyday wonders, a fresh garden, a bird song, highlighting the beauty found in simple moments. बहुत सुंदर सुंदर पोएम में एग्जाम्पल्स हैं ड्यू ड्रॉप्स के, फ्रेश गार्डन के, जो एक बर्ड है वो लाइलैक ट्री पे गाना गा रहा है. तो स्मॉल स्मॉल थिंग्स, लिटिल मोमेंट्स एडिंग सो मच ऑफ ब्यूटी इन आवर लाइफ. तो सिंप्लिसिटी एंड इनोसेंस. एंड लास्ट, होप एंड ऑप्टिमिज्म, कि हर जगह लाइफ में एक उम्मीद रहती है, अगर कुछ बुरा है तो कुछ अच्छा भी होगा. आफ्टर डार्क एंड dreary days, the arrival of sun symbolizes renewed hope and the promise of better times ahead, instilling a positive outlook. These were all the important themes. कोई क्वेश्चन अगर आता है थीम्स पे तो आप इन सभी को इलेबोरेट कर सकते हैं, इसमें अच्छी अच्छी पोएम्स की लाइन भी कोट कर सकते हैं. Now let us discuss the poem. We will be discussing this poem stanza wise. First 4 lines.
After all the rain, the sun shines on hill and grassy mead. Fly into the garden, child, you are very glad indeed. A very simple poem. After all the rain, एक सुंदर सा इमेज बनता है, सीन बनता है कि बहुत सारी बरसात हो चुकी है. It has been continuously raining for so many days and the sun has come out again, shining brightly on the hills and grassy meadows. Meadows का मतलब होता है fields. The speaker happily invites the child to run into the garden. क्योंकि बच्चे अब तक घर में बंधे हुए थे बरसात के कारण. Now the child is free to just roam outside the house into the garden, and the child is very happy, very excited, because the sunshine is a welcome change after the dull and rainy weather. तो इसमें स्टैंजा में पता लग रहा है दैट देयर इज़ अ सेंस ऑफ जॉय एंड रिन्यूअल दैट कम्स विद द रिटर्न ऑफ गुड वेदर एंड द ब्यूटी ऑफ नेचर. नेक्स्ट 4 lines. For the days have been so dull, oh special dark and drear, that you told me Mr. Sun has forgotten we live here. यहाँ पे अपने बच्चे को जो पोइटस है वो एड्रेस कर रही है कि इतने सारे दिन थे, ये सारे डल थे, बोरिंग थे, ग्लूमी थे, डार्क थे, बिकॉज इट वॉज रेनिंग कंटिन्यूसली. द वेदर वॉज वेरी बैड. ओ सो स्पेशल डार्क एंड ड्रेयर. ड्रेयर होता है स्केरी. स्पेशल यहाँ पे एक आयरॉनिकल स्टेटमेंट है कि स्पेशल अदरवाइज तो बहुत पॉजिटिव होता है, बट हेयर इट इज़ आयरॉनिकल स्टेटमेंट. नाउ मिस्टर सन, यहाँ मिस्टर सन में पर्सोनिफिकेशन है क्योंकि सन नॉन लिविंग है, इसको लिविंग की तरह पोर्ट्रे किया है, तो पर्सोनिफिकेशन पोइटिक डिवाइस यूज़ हुआ है. In these lines, the child felt so unhappy, so sad because of the lack of sunshine, because it has been raining continuously, and they imagined the sun had forgotten about them and their home. तो ये पूरा स्टैंजा जो है, they are just waiting for the sun to come. Now the next 4 lines. Dew upon the lily lawn, dew upon the garden beds, daintily from all the leaves पॉप द लिटिल प्रिमरोज हेड्स. ड्यू होता है जो ओस की बूंदें होती हैं. द लाइन्स सिम्बलाइज द फ्रेशनेस एंड डेलिकेट ब्यूटी ऑफ नेचर आफ्टर द रेन. हर जगह पे ओस की बूंदें हैं, ड्यू ड्रॉप्स हैं, चाहे वो लॉन में लिली फ्लावर्स हैं वहाँ पर, चाहे गार्डन में जो ग्रास बेड्स हैं वहाँ पर भी ओस की बूंदें नज़र आती हैं आफ्टर रेन्स. डेंटिली का मतलब होता है ब्यूटिफुली, स्किलफुली, डेफ्टली, फ्रॉम ऑल द लीव्स. हर एक पत्ते में से प्रिमरोज होता है, जो फूलों की कलियां हैं वो निकल रही हैं, वो बर्स्ट हो रही हैं, वो पॉपअप हो रही हैं. तो ये सारी चीज़ें जो भी नेचर की हैं, दे सिम्बलाइज न्यू लाइफ एंड ग्रोथ. दिस इमेजरी हाईलाइट्स द जेंटल डेलिकेट रिवाइवल ऑफ द गार्डन अंडर द वार्म रिन्यूइंग सन, embodying the theme of nature's rejuvenation and the simple pleasures that come with a fine day. तो नेचर जो एक दोबारा से रीग्रो कर रही है, दोबारा से एक ब्यूटीफुल सराउंडिंग्स हैं चारों तरफ, तो इस सीन में वो दिखा रखा है, इन चारों लाइंस में वो दिखा रखा है. नेक्स्ट 4 lines. And the violets in the copse with their parasols of green take a little peek at you, they are the bluest you have seen. कॉप्स होता है बुश, झाड़ी. वॉयलेट्स एक फूल का नाम है. पैरासल्स होता है गार्ड्स. जो वॉयलेट का जो फूल है वो ग्रीन लीव्स के अंदर से बाहर आता है, तो सराउंडिंग जो लीव्स हैं दे आर पैरासल्स. पीक होता है देखना. ब्लूएस्ट का मतलब है वेरी ब्यूटिफुल शेड ऑफ ब्लू. The violets in the copse, it symbolizes the delicate beauty in nature. The violet flowers, they are hidden partly under the green leaves. They are just like parasols, the green leaves, उनको parasols कहा है. And they are peeping out quietly. जो flowers हैं वो बहुत आराम से बाहर निकल रही हैं और अपना vibrant blue color है उनका. This imagery highlights the freshness and vividness of nature after the rain. और जब भी हम इनको देखते हैं तो लगता है these are the most beautiful blue flowers जो अब तक कभी देखे ही नहीं थे. तो एक विजुअल इम्पैक्ट है और जो पोएम का थीम है, जो एक रिजुविनेशन है, जो रिन्यूअल है, जो जॉय है नेचर वर्ल्ड का, वो यहाँ पे चारों लाइंस में नज़र आता है. Next lines. On the lilac tree a bird singing first a little note, then a burst of happy song bubbles in his lifted throat.
लाइलैक एक पेड़ का नाम है और उस पर एक बर्ड बैठा है। तो शुरू में तो बहुत एक हल्का सा नोट होता है गाना, पहले हल्की आवाज़ में गाना शुरू करता है, बर्स्ट होता है लाउड सॉन्ग, उसके बाद बहुत तेज़ उसका जो सॉन्ग है वो उसकी पिच जाती है, बिकॉज द बर्ड इज़ वेरी हैप्पी। इतनी सारी रेन के बाद अब सूरज निकला है, फाइन डे है। बबल्स इन इज लिफ्टेड थ्रॉट, बबल्स का भी यहाँ पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है, स्पार्कल्स हैं। लिफ्टेड होता है उसका जो बर्ड का जो थ्रॉट है वो इस तरह से बैठा है कि वो ऊंचा है, उसकी जो थ्रॉट है वो थोड़ा सा एंगल ऊपर की साइड है। These lines describe a bird sitting on a lilac tree that begins singing softly a song and then bursts into a very joyful song. The bird singing symbolizes happiness, renewal, and the vibrant life. The imagery of birds' burst of happy song coming from its lifted throat emphasizes the joyous celebration of nature's revival after gloomy days. Now, the last four lines. Oh, the sun, the comfy sun, this the song that you must sing. Thank you for the birds, the flowers, thank you, sun, for everything. The poem concludes with an expression of heartfelt gratitude for the sun. सन के लिए बहुत सारा थैंक्स है पोएम में, क्योंकि सन की वजह से ही चारों तरफ लाइफ है, बर्ड्स हैं, फ्लावर्स हैं। तो वी ऑल मस्ट सिंग दिस सॉन्ग ऑफ ग्रैटिट्यूड फॉर द सन। द स्पीकर अर्जेस द चाइल्ड to sing a thankful song for the sun, acknowledging its role in nurturing the birds, the flowers and all of nature's beauty. तो जो पोएम का थीम है एप्रिसिएशन का, वो भी यहाँ पे सारा बिल्कुल अच्छे से नोटिसेबल है। Each stanza of the poem builds on the feeling of joy, gratitude for nature's revival after gloom. Through vivid imagery and gentle tone, Mansfield celebrates the simple pleasures that a sunny day brings. Overall, a very beautiful poem. Thank you for watching the channel. Have a nice day.